एक चोर गाड़ी चोरी करके भाग रहा है। ये वाली गाड़ी नहीं है, और ये गाड़ी भी नहीं है, और ये गाड़ी भी नहीं है। बेटा, मुझे देख के इग्नोर मत करना। जो इस बार परीक्षा दे रहा है, मैं पास कर दूंगा। मेरा एक काम करना होगा, तुम्हें वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है और 5 दोस्तों को शेयर करना है। और बेटा, कमेंट में जय श्री राम लिख देना। और हाँ, ये गाड़ी चोर चला रहा है।